जी आज आपके लिए लाए होंडा 2002 मॉडल और बहुत प्यारी गाड़ी है। लोन नंबर है और गोल्डन कलर है। और से आप कैमरा मैन मेरी गाड़ी चेक करवा सकते हैं। देख, गाड़ी बहुत प्यारी है, गोल्डन कलर में और बहुत प्यारी तैयार हुई है। स्पोर्ट्स कार है, आपको पता है वैसी जापानी गाड़ियाँ स्पोर्ट्स बनी हुई है। ये देखें, बड़ी प्यारी गाड़ी है। दूसरी गाड़ी भी आप दूसरी साइड भी आपको चेक करवाते हैं। ये देखें, बिल्कुल साफ सुथरी है। ये देखें, बड़ी साफ गाड़ी है। बाहर से तकरीबन शावर हुई हुई है पर अच्छी हुई हुई है, हल्का रंग नहीं डला हुआ। टायर वगैरह अच्छे हैं, अलाई रिम लगे हुए हैं। ये देखें, ये देखें, बैक लुक भी देख सकते हैं, प्यारी है।